अरे कबूतरा, इतने दिन से स्कूल क्यों नहीं आ रहे थे? अरे मास्टर जी, वो मुझे ब्लड फ्लू हो गया था ना, इस वजह से मैं स्कूल नहीं आ पा रहा था। अच्छा, तो तुम अब मुझे ही पागल बनाओगे? ब्लड फ्लू पक्षियों को होता है, ना कि इंसानों को। हाँ तो मास्टर जी, आपने हमें कभी इंसान समझा है? आपने तो हमें हमेशा मुर्गा ही बनाया है, क्लास के बाहर खड़ा करके। हाँ तो फिर ब्लड फ्लू भी तो हमें ही होगा ना मास्टर जी।